बच्चे को सर्दी, खांसी, सोते समय गले से आवाज़ आना, सर्दी, जुकाम ठीक करे बस एक चीज़ से 1 मिनट में। बच्चा सर्दी खांसी की वजह से सो नहीं पा रहा है या अजीब सी आवाज़ आ रही है या खाना नहीं खा पा रहा है, फीड नहीं कर पा रहा है, तो आप परेशान न हो। अगर परेशान है तो आप एक विक्स बेबी रब मार्केट से लाइए। आप अपने बच्चे के गले, चेस्ट, छाती और पैरों के तलवे पर लगा दीजिए। इसकी कुछ सावधानियां हैं लगाने के, जो मैं बता देती हूँ। विक्स वैपो रब आपको 2 साल से ऊपर के बच्चे को लगानी है और 2 साल से नीचे के बच्चे और 3 महीने के ऊपर के बच्चों के लिए स्पेशल विक्स बेबी रब आता है, उसे लगाना चाहिए। इसे बच्चे के सो जाने के बाद लगाइए ताकि बच्चे को किसी तरह की परेशानी ना हो, क्योंकि बच्चे के तलवों पर लगाकर सूती के मोजे पहनाना ज़रूरी होता है ताकि उसका जो पैर है गर्म हो और जल्दी से उसे राहत मिले। तो अगर आप उसके सोने के बाद लगाते हैं तो वो है जो इधर उधर नहीं चलेगा, तो वो जैसे आप लगाइएगा वैसे ही रहेगा, कुछ देर तक लगा रहेगा। तो बच्चे के सोने के बाद ही लगाना बेटर ऑप्शन होता है। और उसके बच्चे को छाती, गला और जो पीछे रीढ़ की हड्डी होती है, बैकबोन, उसमें लगा दें। 5 मिनट के अंदर बच्चे को आराम मिल जाएगा। यह मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। जब भी मेरे बच्चे को इस तरह की परेशानी, आँख नाक से पानी बहना या फिर गले से घरघराहट की आवाज़ आने लगती थी, खासकर रात में सोने के बाद, तो मैं लगा देती थी और यूँ लगा देती और यूँ फटाफट है जो आराम मिल जाता था, बंद हो जाता था। बस आपको ये ध्यान देना ज़रूरी है कि विक्स बेबी रब लगाना है, ना कि विक्स वैपो रब, जो कि बड़ों के लिए आता है, जो हम सबके घरों में रहता है एक्चुअली। तो विक्स बेबी रब है जो स्पेशली डिजाइन किया गया है छोटे बेबी के लिए, जिसमें एलोवेरा, रोजमेरी, कोकोनट ऑयल, लैवेंडर और एक्लिप्टस है, जो स्पेशल बेबी के लिए बनाया गया है, जो बेबी के स्किन फ्रेंडली भी है। इसमें कपूर का तेल नहीं है जो बेबी को हार्मफुल होता है। तो विक्स बेबी रब को बच्चे के चेहरे पर बिल्कुल भी ना लगाए और इसे लगाने के बाद बहुत ज़्यादा कपड़े भी ना पहनाए, यानी कि गर्म कपड़े से कवर ना करें, उससे एयर फ्लो होने दें, सिवाय पैरों के तलवों के। पैरों के तलवे में आपको सॉक्स, मोजे पहनाना जरूरी है। और इसे रूखी ड्राई स्किन पर भी ना लगाए, नहीं तो उसमें जलन महसूस हो सकती है, जिससे बच्चा है जो रो भी सकता है। कहीं कटा फटा हुआ है स्किन, वहाँ पर भी ना लगाए, वहाँ पे भी है जो दर्द फील हो सकता है बच्चे को। यह आपको किसी भी जनरल स्टोर, मेडिकल स्टोर या फिर ऑनलाइन में इजीली मिल जाएगा। तो बेबी को फिक्स बेबी रब लगानी है और फास्ट रिलीफ पाइए। बेबी को फिर बेबी को विक्स बेबी रब लगाइए और जल्दी से आराम दे लीजिए। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए धन्यवाद। मिलते हैं फिर किस एक नए वीडियो में अच्छे इन्फॉर्मेशन के साथ।